हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। और आज कुछ स्पेशल करते हैं। एक्चुअली मैंने कहीं देखा था, यूट्यूब पे ही देखा था स्पेनिश ऑमलेट के बारे में। तो आज सोच रहे ट्राई करते हैं कि बनता कैसे। पहले देखते हैं कि स्पेनिश ऑमलेट बनता कहते हैं, ये पहले यूट्यूब पे थोड़ा देख लेते हैं, देन विल वी ट्राई। ओके, आज मैं रेसिपी बनाने वाली हूँ, उसका नाम है स्पेनिश ऑमलेट। एक बहुत ही क्विक एंड इजी ब्रेकफास्ट डिश है जिसको बनाने के लिए बहुत सारी चीजें नहीं चाहिए। आपको सिर्फ 4 या 5 चीजें चाहिए और आप एक कंप्लीट मील, कंप्लीट ब्रेकफास्ट बना सकते हैं। प्याज, आलू और प्याज का जो मिक्सचर है गर्म हो, उसी में अंडे आप डाल सकते। ओके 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 ओके, वी गॉट इट। और पता चले कैसे बनता है। सो इसके लिए हमें क्या चाहिए? ऑलिव ऑयल और काली मिर्च और पोटैटो। सो चलते हैं, लेके आते हैं, फिर बनाते हैं। कैसा आलू? 10 रुपये किलो। 10 रुपये किलो? वो वाली 20 रुपये किलो। आधा किलो कर दो वो वाला। इतना रेट गिर गया यार आलू का। और ये वाली लाल वाली 20। ये वाला करना। एक काली मिर्च पाउडर रहेगा। ओके गाइस, नाउ वी गॉट पोटैटो, ऑलिव ऑयल और काली मिर्च पाउडर और प्याज पहले से था, मिर्ची भी पहले से था। सो अब बनाते हैं। ओके गाइस, मिशन सक्सेसफुल और ये बन गया स्पेनिश ऑमलेट। टेस्ट करें। वाह, सच में स्पेनिश ऑमलेट वाकई नॉर्मल ऑमलेट से बहुत ही सही है।